लो भाई, चेक करो, वन प्लस 8 प्रो आया है। डिस्प्ले ख़राब है, अपडेट करने के बाद ये ख़राब होता है। सर्विस सेंटर वाला भी एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, वारंटी नहीं है इसके वजह से। वायरलेस चार्जिंग देख सकते हैं, खुल चुका है, लाइनिंग आ रहा है अपडेट करने के बाद। अपडेट ना करे भाई, कोई भी अपडेट ना करे वन प्लस वाला फ़ोन। देख सकते हैं आप लोग किस तरीक़ा से ये लाइनिंग आया हुआ है। जिस भाई को डिस्प्ले चेंज कर दिया है, दे रहा हूँ अब। 10 मिनट में हो जाता है काम। अब जिस किसी को भी कराना है तो कांटेक्ट करे, चाहे मैसेज करे, मेल करे।